उस शख्स पर
فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ قَاسِيَتْ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ, جن کے دل میں ذکر الہی سے شقاوت بھی ہے اور قساوت بھی ہے, جس کے دل کو ہم نے, جس کے سینے کو ہم نے, یا جس کو ہم نے نور اسلام کی دولت عطا کی ہے, کہ یہ شخص اس قابل ہو جائے گا, برابر قرار پائے گا اس کے جو ذکر الہی سے روگرنا ہے, ذکر الہی سے فرار کر رہا ہے, اور اتنا قسی القلب ہے, اتنا شقی القلب ہے, قساوت قلب اتنی ہے کہ وہ ذکر الہی کو برداشت ہی نہیں کرتا. اولئک فی ضلال مبین, یہی کھلی گمراہی میں یہ لوگ مبتلا ہیں. یہ ہے سورہ زمر کی آیت. تو اب آپ پہلی مرتبہ ہی آیت کے ترجمے سے یہ اندازہ لگا چکے ہوں گے کہ خداوند علی اعلیٰ نے اسلام کو نور کہا ہے. افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو علی نور من ربه, جس کو خدا اسلام کے ساتھ شرح صدر عطا کرے اس کو ایک نور مل جاتا ہے اپنے پروردگار کی طرف سے. تو اسلام ایک نور ہے, جس کا سینہ کھول دیا جائے اسلام سے وہ نورانی ہو جاتا ہے. تو اسلام نور ہے, مسلم اس نور کا حامل ہے. تو اگر ہر مسلم اپنے سینے میں اسلام کا نور محسوس کرنے کے باوجود وہ اگر پیغمبر کو نور نہ سمجھے تو کتنی محرومی ہے. میں ابھی شاید پرسوں یہ عرض کر رہا تھا کہ ماہ مبارک کے ربیع الاول کے آغاز سے ہی پھر یہ مباحث شروع ہو جائیں گے کہ اللہ کا رسول نور ہے کہ نہیں, وہ نوری ہے کہ نہیں. یہ اسلام کے مختلف نظریات اس میں ٹکراتے ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ ہم کو ان کاوشوں سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے. ہم ان مناقشات سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہتے ہیں جہاں مسلمانوں کے مختلف نظریات متصادم ہو رہے ہوں. لیکن قرآن مجید نے جس نظریے کو پیش کیا ہے, قرآن مجید نے جس فکر کی طرف ہماری رہبری کی ہے, وہ یہ ہے کہ اسلام خود نور ہے, اور جس کا سینہ اسلام سے کھول دیا جاتا ہے اس کو رب کی طرف سے نور حاصل ہے. تو آپ پہلا مسئلہ آیت کو سنتے ہی آپ کے ذہن میں جو آنا چاہیے وہ یہ کہ ہر مسلم تو اپنے لیے ایک نور کو پسند کرتا ہے. ہر مسلمان اس بات سے بڑا خوش ہے کہ اگر کوئی دوسرا مسلمان اس کے چہرے کو دیکھ کے کہے کیا نورانی چہرہ ہے, کیا نورانی صورت ہے, کیا نورانی دل و دماغ ہے, کیا نورانی سینہ ہے, کیا نورانی افکار ہے, آپ مجسم نور ہیں, سراسر نور ہیں, سرتاپا نور ہیں, تو اس کی مسرت کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور اگر آپ استدلال کریں قرآن سے, سورہ زمر کی یہ آیت بھی پڑھ دیں کہ جہاں اسلام ہے وہاں نور ہے, تو پھر اس کو تو اور ثبوت مل گیا. لیکن جیسے ہی آپ نے کہا کہ رسول نور ہے, ختمی مرتبت نور ہے, تو وہاں چونکہ گفتگو اپنی ذات سے ہٹ کر کسی اور کے لیے مختص ہوتی ہے, اب فکر کی ایک کیفیت شروع ہو جاتی ہے کہ آیا اس کو تسلیم کریں, آیا اس کو مانیں کہ پیغمبر اسلام نور ہے یا نہیں ہے. بہرحال میں سمجھتا ہوں, اب بیٹھ جائیں آپ. فکر مسلم یہ ہے کہ جس قدر مسلم کی تعریف کی جائے وہ سب قابل قبول ہے.
अखबारों को पढ़िए, किताबों को देखिए, उलमा के नजरियात को देखिए, इनसे बातें करके देखिए। हर मुस्लिम जमीन पर अल्लाह का खलीफा है। कबूल। किताबों में मबादिस, वो हर मुस्लिम अल्लाह का खलीफा, खलीफतुल्लाह फिल अर्ज। किस इत्मीनान से गुफ्तगू होती। और अगर किसी खास मुस्लिम की तरफ हमने इशारा किया, ये है खलीफतुल्लाह। और फिर ऐसा मुस्लिम कि कोई मुस्लिम न था और वो था। ताकि आपके मबारिस में आपको काम आए। हर मुसलमान खलीफतुल्लाह फिल अर्ज, हर मुसलमान नूर है, आयत मौजूद। हर मुसलमान साहेब अकल है, हर मुसलमान साहेब हिकमत है, हर मुसलमान साहेब फिरासत है। नहीं, हर मुसलमान वारिस कुरान है, हर मुसलमान वारिस कुरान है, हर मुसलमान मुज्तहिद है, इज्तिहाद कर सकता है, हर मुसलमान अपनी फिक्र में आजाद है। मुस्लिम के जितने फजाइल बयान किए वो सारे आलम इस्लाम के लिए काबिल कबूल है, सारे आलम इस्लाम के लिए काबिल कबूल है, बगैर किसी इम्तियाज के। यानी किसी जमाने में यह कहा जाता था कि 1 लाख से ज्यादा साथी थे रसूल के, सबके सब आदिल, सबके सब आदिल, सब वो थे कि जिनकी खताओं के मुतालिक कोई गुफ्तगू ही नहीं की जा सकती। जैसे जैसे जमाना तरक्की करता गया, अब दुनिया के 42 करोड़ मुसलमान आदिल हैं, मुसलमानों के मुतालिक कोई गुफ्तगू नहीं हो सकती। खुसूसन जबकि कुरान ये वादे कर दे कि जब हमने इस्लाम की दौलत से शरह सदर किया तो उसको हम नूर अता करते हैं, फहुवा अला नूरिम मिन रब्बे, उसको अपने रब की तरफ से नूर मयस्सर होता है। अगर ये गुफ्तगू आपके समझ में आ गई तो एक और जुमला, ताकि मुसलसल तो तकरीरें हैं और उसमें बहुत सी बातों को आपको समझना है। जिसको हम शरह सदर की दौलत अता करते हैं, यानी जिसके सीने को हम खोल देते हैं इस्लाम के साथ, तो उसके माना यह है कि हर मुस्लिम के लिए शरह सदर है। और अगर शरह सदर के माने सीने को जाग करने के हैं तो क्या हर मुसलमान को ऑपरेशन होता है? देखिए, इस पर एक मुस्तकिल बहस हुई है और गुज़िश्ता साल खालिद बिन हौल में मैंने तकरीर की है किताब के हवाले से, कि जहां यह कहा गया अलम नशरह लका सदरक, क्या हमने तेरे सीने को नहीं खोल दिया, तो उसकी तफसीर में उलमा ने लिखा कि पैगंबर के सीने को चाक किया गया और उसमें से एक काला सा नुक्ता निकाला गया और उसमें नूर डाल दिया गया ताकि पैगंबर का सीना पाक हो जाए। अगर शरह सदर के माने यह जर्राही है तो हर मुसलमान अपने तजर्बे को बतलाए, हर मुसलमान अपने मुशाहदे को बतलाए कि उसके साथ क्या हुआ। कितनी अजीब बात है। सिर्फ आयत को पढ़िए, एक सूरा है पैगंबर के लिए अलम नशरह लका सदरक, क्या हमने तेरे सीने को नहीं खोल दिया, तो मुसलमानों ने कहा कि अमल जर्राही किया मलक ने और दिल को निकाला, दिल से एक सियाह नुक्ते को दूर किया, नूर दाखिल कर। अब मुसलमान के लिए कहा जा रहा है कि अपमन शरह अल्लाह सदरहू लिल्इस्लाम, खुदा जिसके सीने को इस्लाम से खोल देता है, फहुवा अला नूरिम मिन रब्बे, उसको अपने रब की तरफ से नूर मयस्सर है। तो पता चला कि हर मुस्लिम के लिए शरह सदर है और इस्लाम के साथ शरह सदर है और इस्लाम नूर है और वो नूर हर मुस्लिम को हासिल है। जहां मुसलमान की तारीफ कुरान ने यह की है, वहां अगर कतमी मर्तबत के शरह सदर पर गुफ्तगू हो, वहां कतमी मर्तबत की नूरानियत पर गुफ्तगू हो, तो मुसलमान को हैरान नहीं होना चाहिए। हम अभी बारगाह खातम में जा नहीं सकते, इसलिए कि यही इब्तदाई मनाजिल हैं, पहले इस पर गुफ्तगू करें और फिर उन पर गुफ्तगू हो। फिर एक मरतबा आयत सुनिए, अफमन शरहल्लाहो
صدره للإسلام وهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم ويل ہے ان کے لیے وائل ہے ان کے لیے جہنم ہے ان کے لیے جن کے دلوں میں قساوت ہے ذکر الہی سے جو ذکر الہی کو قبول نہیں کرتے ہیں جن کے دل شقی ہو گئے ہیں جو ذکر الہی کو قبول نہیں کرنا چاہتے یہی ہے کھلی گمراہی میں مبتلا تو پتا چلا کہ اسلام کے معنی ہے تسلیم تسلیم کی کیفیت یہ ہے کہ ذکر الہی ہو وہ قبول کر لے وہ قبول کر لے جہاں ذکر الہی کو قبول کرنے کی عادت نہیں وہاں تسلیم نہیں جہاں تسلیم نہیں وہاں نور نہیں جہاں نور نہیں وہاں شرح صدر نہیں جہاں شرح صدر نہیں وہاں تنگی صدر ہے وہاں ضیق صدر ہے وہاں دل تنگ ہے سینہ تنگ ہے نظر تنگ ہے فکر تنگ ہے عقل و شعور کی دنیا تنگ ہے یعنی کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے وہ تیار ہی نہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ ہم تیسری منزل پر پہنچ گئے پہلا مسئلہ نور دوسرا مسئلہ شرح صدر تیسرا مسئلہ ذکر الہی کی کا استقبال یعنی اس کو قبول کرنے کی کیفیت اور اگر یہ نہ ہو تو وہ کھلی گمراہی میں مبتلا ہے ارشاد ہوا کہ اگر اسلام ہے تو انسان قسی القلب نہیں ہے یہ بھی اسی آیت کا استدلال ہے افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم وائے ہو ان پر کہ جن کے دل میں قساوت ہے قساوت کی معنی آپ معلوم ہے قاف سین الف واو تے یعنی سختی درشتی شقاوت دشمنی عدم قبول کی کیفیت اور انحراف یہ سب مانا وائے ہو ان پر جو قسی القلب ہیں جن کے دل میں شقاوت ہے تو پتا چلا کہ اسلام اور قساوت قلبی دونوں ایک جگہ پر جمع نہیں ہوتے اس سے بڑھ کے اور وضاحت ہو سکتی ہے اگر قساوت قلبی ہے اسلام نہیں ہزار کلمہ پڑھ لے اگر قساوت قلب ہے اسلام نہیں اور جہاں اسلام ہے وہاں قساوت قلب نہیں ہے وہاں دل کی نرمی کا یہ عالم ہے دل کی ملائمت کا یہ عالم ہے کہ ارشاد ہوا کہ یہ ایسے ملائم دل والے ہیں ایسے نرم اور شفاف دل والے ہیں کہ اذا تلیت علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبكيا کہ جب ان پر رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں یہ قرآن ہے یہ قرآن میں رونے کا ذکر ہے اذا تلیت علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبكيا جب ان کے سامنے رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے رحمان کی دو کتابیں ہیں ایک کتاب آفاقی و انفسی اور ایک کتاب تشریعی کتاب تشریعی قرآن ہے کتاب آفاقی و انفسی سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم ہم اپنی آیتوں کو دکھلا رہے ہیں آفاق میں اور ان کے نفوس میں حتی یتبین لہم انہ الحق تاکہ ان پر واضح ہو جائے کہ حق کیا ہے تو قرآن میں بھی آیتیں ہیں آفاق و انفس میں بھی آیتیں ہیں دن کی روشنی آیت ہے رات کی تاریکی آیت ہے چاند کا طلوع و غروب آیت ہے سورج کا ایاب و ذہاب آیت ہے تاروں کا جگمگانا اور پھر اپنی روشنی کو کھو دینا آیت ہے موسموں کا تغیر و تبدل آیت ہے
इंसान में अहद बाहद की तब्दीली आयत है। वमिन आया होते ही मनामुकुम बिललैल, उसकी आयत है जो रात को तुम सोते हो। मनामुकुम बिललैल, रात की नींद भी उसकी आयत है। वमिन आया होते ही अय्युरीकुमुल बर्क खौफन व तमा, और ये उसकी आयत है कि चमकती हुई बिजली को कभी डरकर और कभी तमा के आलम में देखते हो। डरते इसलिए हो कि कहीं बिजली खिरमन न जला दे, तमा ये है कि बिजली के पीछे अब्र आएगा और अब्र से बारिश होगी और खेत लहला उठेंगे। और ये उसकी आयतें हैं कि तुमको मिट्टी से पैदा किया, फिर तुम बादिउल बुशरा हुए, तुम पहचाने जाने के काबिल हुए। वमिन आयतिही अन खलक लकुम मिन अनफुसकुम अज़वाजा, और ये उसकी आयत है कि तुम्हारे नुफूस से तुम्हारे लिए जोड़े पैदा किए ताकि तुम में सुकून पैदा हो, ताकि तुमको इस्तराब से ताल्लुक न हो। तो पता चला कि कायनात में जर्रा जर्रा आयत है। ये आयात किताब आफाक व अनफुस से मुताल्लिक है, इसको किताब तकवीनी कहते हैं। ये किताब तशरीही है, इसकी भी आयतें हैं। ये सूरह अलहम्द के अलिफ से लेकर या बाए बिस्मिल्लाह के बे से लेकर वन्नास की सीन तक या 6000 से ज्यादा कुरान मजीद की आयतें हर आन इंसान के दिल को कसावत से बचाना चाहती हैं कि अपने आप को शकावत से हटाओ, कसावत से हटाओ। किताब आफाक व अनफुस का तकाजा यह है कि हमको देखो, खालिक को पहचानो, दिल की शकावत को हटाओ, दिल की कसावत को हटाओ। किताब तशरीही का तकाजा यह है कि मुसलसल कुरान को पढ़ो और समझने की कोशिश करो और अपनी शकावत को दूर करो। तो सारी आयतें पुकार रही हैं कि जब आयत पढ़ी जाए, खर्रु सुज्जदन व बुकिया, रोते रोते ये सजदे में गिर पड़ते हैं। ये किसकी शान है? ये अंबिया की शान है। अंबिया के जिक्र में ये आयत आई है कि नबी वो होता है कि जब रहमान की आयतों की तिलावत की जाती है तो रोते रोते सजदे में गिर पड़ता है। तो पता चला कि तस्लीम के माना ये है कि कसावत न हो, शकावत न हो, दिल में सख्ती न हो, दिल पत्थर न हो जाए, दिल में नरमी रहे, दिल में नरमी रहे, दर्द को कबूल करने की कैफियत रहे, गम को सुनने और उससे मुतासिर होने की कैफियत रहे। वरना किसी के गम को सुन के टाल देना, किसी के दर्द को मालूम करते हुए बेदर्द बन जाना, किसी की मजलूमियत को जानते हुए जालिम का साथ दे देना, ये कसावत कल्बी है। जहाँ कसावत कल्ब है वहाँ तस्लीम नहीं है, जहाँ तस्लीम नहीं है वहाँ नूर नहीं है, जहाँ नूर नहीं है वहाँ शरह सदर नहीं। हमने एक और मसले को तय किया, एक और मसले को तय किया। अब जरा सा आगे बढ़ जाएं और आप याद रखने की कोशिश करें जो कुछ के कहा जाता है। इसकी हिफाजत बहरहाल हो रही है, कुछ तो टेप रिकॉर्ड हिफाजत कर रहे हैं, कुछ आपके दिलो दिमाग हिफाजत कर रहे हैं। इसलिए ये याद रखिए, कुरान मजीद में लफ्ज़ नूर 41 मकाम पर आया है। कुरान मजीद में लफ्ज़ नूर 41 मकाम पर, और हर मकाम पर एक अजब शान, हर मकाम पर इस लफ्ज़ की एक अजब शान। कहीं कहा गया कि कुरान नूर है, यहां तो ये कहा कि इस्लाम नूर है। कहीं कहा गया कि कुरान नूर है, फत्तबउन नूर अल्लज़ी उन्ज़िल मअहु, रसूल के साथ जो नूर नाजिल हुआ है उसकी पैरवी करो। मुफस्सिरीन ने कहा इससे मुराद कुरान है, जो कुछ भी है कुरान नूर है। कहीं रसूल को नूर कहा गया, قَجَّاكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ, سورہ مائدہ اللہ کی طرف سے نور آیا اور کتاب مبین, نور رسول ہے, کتاب مبین قرآن ہے, اس لیے اسلام نور ہے, قرآن نور ہے, رسول نور ہے۔
अल्लाह नूर समावात वल्लाह, अल्लाह आसमानों और जमीनों का नूर है। अल्लाह ने अपने को नूर कहा, रसूल को नूर कहा, कुरान को नूर कहा, इस्लाम को नूर। तो अब बड़े गौर की बात यह है कि खुद नूर क्या है। और जिस दिन यह मुश्किल हल हो गई, उस दिन बहुत से मानी खुद ब खुद मुनकशिफ हो जाएंगे। अच्छा, दोस्तों की हद तक चूंकि हम कुरान और वारिस कुरान को हम जबान समझते हैं, कुरान और वारिस कुरान को हम जबान समझते हैं, इसलिए कुरान के नस को और आलिम कुरान के नस को मुख्तलिफ नहीं जानते, यानी एक दूसरे के मुतजाद नहीं समझते, बल्कि जो कुरान कहता है वही हामिल कुरान कहता है, वही वारिस कुरान कहता है। तो खुदा नूर है, नबी नूर है, कुरान नूर है, इस्लाम नूर है, और हम जियारत में कहते हैं सादिक आले मोहम्मद ने कहा कि अशहदु अन्नका कुंता नूरन फिल असलाब शामिका वला रहाम मुतहरा। मैं गवाही देता हूं कि तू असलाब शामिका में नूर था और अरहाम मुतहरा में। तो अब ये नूरानियत नस के जरिए, लफ्जों पर गौर करें आप, यह नूरानियत नस के जरिए, नस से मासूम के जरिए आगे बढ़ गई, आगे बढ़ गई। तो अब किसी मंजिल पर किसी को एतराज नहीं करना चाहिए। अगर हर मुस्लिम के पास नूर है, हर मुस्लिम के सीने में अगर नूर है, और अगर उसको शरह सदर के साथ नूर इस्लाम अता हुआ है, तो किसी मुस्लिम को किसी और मुस्लिम पर एतराज नहीं करना चाहिए। अगर कोई खत्मी मर्तबत के घराने में से किसी फर्द को लेकर कहे ये नूर है, तो हर मुसलमान जब अपने को नूर वाला समझता है तो किसी और पर एतराज करने का क्या हक है, उसको क्या हक है एतराज करने का। उसको ये समझना चाहिए कि अगर उसको ये खुशी हासिल है कि उसको नूर कहा गया, तो अपने इस्लाम को देखे, अपने इस्लाम को देखे, अपनी कुव्वत तस्लीम को देखे, देखे क्या क्या उसकी तन्हाई में उसका अमल है, फिर भी मुस्लिम है। उसका अमल तन्हाई में क्या है और मुस्लिम है, तो तन्हाई में सोचे कि इस अमल के बावजूद अगर वो नूर का हामिल बनना चाहता है, तो जिनकी तन्हाई में भी नूरानियत रही हो वो क्यों ना नूर समझे जाए, और क्यों ना ये अकीदा हो कि वो नूर है। बहरहाल हम अपनी मुसलसल तकरीर में इस अमर पे गौर करने वाले हैं कि पहले खुद मुसलमान जान ले, मुसलमान जान ले कि नूर की कैफियत क्या है, नूर के माना क्या है। मगर कबल इसके कि हम मफहूम नूर पे बहस करें, आपको फिर याद रखना चाहिए ना कि हम नूर इस्लाम पर गुफ्तगू कर रहे हैं। बज़ाहिर उन्वान बड़ा अजीब गरीब है, लेकिन जो लोग नूर ईमान जैसी किताब पढ़ चुके हैं उनको पहले नूर इस्लाम समझना चाहिए। आप मेरी बातें समझ रहे हैं ना, ताकि इस उन्वान में अजनबीयत ना मालूम हो, अजनबीयत ना मालूम। अच्छा, तो इस नूर को समझने के लिए एक और मंजिल है, मैं एक और आयत की तिलावत करता हूं, ये सूरह अनआम से है। इरशाद हुआ, अवमन काना मैतन फअहयैनाहु। क्या ऐसा नहीं है, नहीं, क्या ऐसा शख्स बराबर समझा जाएगा, अवमन काना मैतन फअहयैनाहु। एक शख्स था जो मुर्दा था, मैयत था, जान न थी, बेजान था,
अवमन काना मैतन फाहियाइनाहू, हमने उसको हयात दी, हमने उसको जिंदगी दी, मुर्दा था हमने जिंदगी दी, वो शख्स था, उसका एक वजूद था मगर मुर्दा था, आंखें थी, कान थे, नाक थी, चलता फिरता था, सांस लेता था मगर काना मैतन, मैयत था, एक जिंदा लाश थी जो हरकत कर रही थी। फाहिया ना हो, हमने हयात वो जालना लहू नूरन यमशी बही फिन्नास, फिर हमने उसको नूर अता किया कि जिस नूर को ले लेकर वो लोगों में चलता फिरता है। उलमा ने क्या तफसीर की? उलमा ने तफसीर की मैयत यानि जाहिल, हयात यानि इल्म। जाहिल को इल्म मिला, जिंदगी मिली, फिर नूर मिला, अब नूर के साथ लोगों में चल रहा है। अवमन काना मैतन फाहियाइनाहु वजअलना लहू नूरन यमशी बिही फिन्नास कमन हुआ फिज़्ज़ुलुमात, क्या ऐसा शख्स उस शख्स के बराबर हो जाएगा जो अब भी तारीकियों में हो, लैसा बिखारिज मिन्हा, के जिससे निकलना ही मुश्किल हो। तो पता चला कि जिंदगी फकत चलने फिरने का नाम नहीं है, जिंदगी चलने फिरने का नाम नहीं है, मुर्दे भी चलते फिरते हैं और ज्यादातर मुर्दे ही चलते हैं। फअहयैनाहु, हमने हयात, जिंदगी हमने अता, वो जअलना लहू नूरा, हमने उसके लिए एक नूर करा। कैसा नूर? यमशी बेही, उस नूर को लेकर लोगों में फिर रहा, इंसानों में जो चल रहा है उस नूर को लेकर चल रहा है, यानी दुनिया में। यमशी बेही फिन्नास, उस नूर के साथ दुनिया में चल रहा है। मैयत था, हमने हयात दी, जाहिल था, हमने इल्म अता किया, बेईमान था, हमने ईमान दिया, इस्लाम न था, हमने इस्लाम दिया। अगर इस्लाम नूर है तो मैयत वो है जहां इस्लाम न हो। मबाहिस को आप समझते जाए, पहली आयत से हमने यह साबित किया कि इस्लाम नूर है, जहां नूर नहीं है वहां हयात नहीं है, जहां हयात नहीं है मौत है। तो वहां जो मैयत हरकत कर रही थी हमने उसको हयात दी, नूर दे दिया। अगर मौत जहल है तो हमने इल्म की हयात दी, अगर मौत बेदीनी है तो हमने इस्लाम अता किया, अगर मौत बेईमानी है हमने ईमान की जिंदगी अता की, अगर मौत कसावत कल्बी का नाम है तो हयात मवद्दत है, हमने मोहब्बत दे, हमने ताल्लुक और रब्त पैदा कर दिया दिल को दिल से। ये तो बाद में सोचेंगे, मगर मैं चाहता था कि आपका दिमाग रोशन रहे मसाइल से और आप ज्यादातर तेज और सुरत के साथ मसाइल को कबूल कर लें। तो इरशाद होता है कि अफमन काना मैतन फाहियाई ना हो, फिर हमने उसको हयात दी, वो जालना लहू नूरन यमशी बही फिन्नास, एक नूर को लेके लोगों में हरकत करता है। ये जिक्र आखिरत का नहीं है, आखिरत का जिक्र अब और आएगा, आखिरत का जिक्र आएगा। मैं समझता हूं कि सूरह ज़ुमर में भी कुछ है और सबसे ज्यादा सूरह तहरीम में है, ये बड़ा अहम जिक्र होगा। और सूरह तहरीम की सूरत यह है कि उसमें इरशाद हुआ कि यौमा, कयामत का दिन वो है, यौमा ला युग़ज़िल्लाहु नबिय्या, वो
दिन होगा जब खुदा अपने नबी को रुसवा न होने देगा। ये तारुफ से देखिए क्यामत का, यानी अगर नबी ये वादा करके आया है कि घबराना नहीं, अगर नबी ये कहके आया है जब मैं रहूंगा बचाने के लिए, यौम ला युज़िल्लाहु नबी, वो दिन होगा कि खुदा अपने नबी को रुसवा न होने देगा। वरना नबी के अमल में तो रुसवाई नहीं है। नबी का अमल मर्जी इलाही है, रुसवाई वही होती है कि कुछ वादा करके आए थे, आज वो पूरा नहीं हो सका, आज वो पूरा नहीं हो सका। तो अगर नबी ने कोई वादा किया था कि घबराना नहीं, तो यौम ला युज़िल्लाहु नबी, खुदा उस दिन अपने नबी को रुसवा ना होने देगा। वल्लज़ीन आमनू माहू, और साहिबान ईमान नबी के साथ साथ होंगे। वल्लज़ीन आमनू माहू, और साहिबान ईमान नबी के साथ, खुदा नबी को रुसवा न होने देगा कयामत के दिन। अल्लाह रे शान नबुव्वत, कितनी महाफिल मीलाद की गुंजाइश है इस एक लफ्ज में, क्या खुदा अपने नबी को रुसवा न होने देगा किसी अमल में, किसी कौल में, किसी फेल में, किसी इशारे में, किसी रहमत तलबी में, किसी लानत गोई में, खुदा अपने नबी को रुसवा नहीं होने देगा। जो कह दिया कह दिया, खुदा रुसवा नहीं होने देगा। जो वादा किया वो पूरा हो गया, जो जिम्मेदारी ली पूरी हो गई, खुदा रुसवानी होने देगा। वल्लज़ीना आमनू माहू, साहिबान ईमान साथ होंगे, साहिबान ईमान साथ होंगे। ये दुनिया है कि अवमन कान मैतन फाहयनाहू वजअलना लहू नूरन यमशी बिही फिन्नास, इंसानों में चलेगा नूर को लेकर, वो कयामत का दिन है। वल्लज़ीना आमनू माहू नूरहुम यसआ बैन अईदीहिम व बिअयमानिहिम, उनका नूर साहिबान ईमान का उनके सामने सामने चलेगा, दाहिने जानिब उनके उनका नूर होगा, उस नूर के साथ साहिबान ईमान भी चलते रहे। ये कौन सी आयत है? सूरह तहरीम, वो सूरह अनाम। ये दुनिया में जब साहिब हयात चले तो नूर है, आखिरत में नबी के साथ जब साहिब ईमान चले तो नूर है। नूरहुम यसआ, उनका नूर दौड़ता होगा, बैन अईदीहिम व बिअयमानिहिम, कभी उनके दाहने और कभी उनके सामने। वो यकूलून, और साहिबान ईमान कहते होंगे, रब्बना, आए हमारे परवरदिगार, अतमिम लना नूरना, आज तो हमारे नूर को मुकम्मल कर दे। एक लौ लगी हुई है, कमाल की मंजिल सामने है, देख रहे हैं कि कमाल पर पहुंचने वाले भी मौजूद हैं, दुआएं करते करते नबी के साथ जा रहे हैं, रब्बना अतमिम लना नूरना, परवरदिगार आज तो हमारे नूर को कामिल कर दे, आज इतमाम पर पहुंचा दे ताकि दुनिया इस नूर को देखे। अब यह है कयामत का नूर जो साथ होगा, यह दुनिया का नूर है कि मैयत थी हयात मिली, वो जिंदा हुआ, उसके बाद उसको नूर अता हुआ। तो आप भी लाखों इंसानों को देखते हैं, आप भी लाखों इंसानों से मिलते हैं, कहीं आपने किसी की पेशानी पर चराग देखा? कभी आपने देखा कि इंसान चलता हुआ कोई सर पे चराग लेके चल रहा है कि जिससे नूर साते हो? मादिन की हद तक तो सुना है कि कान में काम करने वाले, माइंस में काम करने वाले चराग लेके जाते हैं, मगर रास्तों पर चलते फिरते तो किसी को नहीं देखा। अहले इल्म को भी हमने गुजरते देखा, साहिबाने मारिफत को भी गुजरते देखा, मगर चराग के साथ तो नहीं देखा।
हुआ क्या, हुआ ये कि आम इंसानों ने नूर के मफहूम को लिया चराग के माना। एक चराग, एक रोशन चराग। तो भाई ना नबी के हाथ में चराग था, ना किसी वली के हाथ में चराग देखा। एक आध कोई शाह चराग होगा, मगर अंबिया तो शाह चराग नहीं थे, मगर साहेब नूर थे, मगर साहेब नूर थे। और साहेबान ईमान साहेबान नूर हैं, साहेबान इस्लाम साहेबान नूर हैं। तो अब नूर के मफहूम को समझना है कि नूर चराग नहीं है। इसलिए कि चल रहा है लोगों में, यमशी बही फिन्नास, हरकत कर रहा है, मूवमेंट है, वो मशी करता है, जाता आता है, फिरता है, अपने कामकाज मसरूब है, लेकिन नूर साथ है, नूर साथ है। तो पता चला कि इंसान एक तरकीब है, एक तरकीब है, सर है, पेशानी है, दो आंखें हैं, दरमियान में एक नाक दे दी गई है, इस नाक ने कयामत ढाई है। आदमी चाहता है कि बहरहाल उसकी इज्जत रह जाए, फिर वहीं से मुंह है, रुखसार है, गला है, एक बादियुल बुशरा है, पहचाना जाता है। इस मकाम पे एक बात याद रखिए, मगर बहुत ही नूर की बात है, क्योंकि अगर जहल जुल्मत है तो इल्म नूर है। इब्ने अबिल औजा बड़ा दहरिया था, बड़ा दहरिया था, इमाम बाग कहनात है, इमाम जाफर सादिक, की खिदमत में हाजिर है, और इमाम से कह रहा है कि फरजंदे रसूल, मैं आपके इल्म का तो कायल हूँ, आपके तकवा का कायल हूँ, कोई नक्स में आपकी जात में निकाल नहीं सका, मगर फरजंदे रसूल ये सब ढोंग है। जिसको दीन कहते हैं ढोंग, न खुदा का वजूद है, न कोई खालिक है, इत्तेफाक का एक हादिसा है, दुनिया बन गई। तो इमाम अलैहि सलाम ने ये कहा, तो फिर तुझे किसी ने नहीं बनाया? कहा बिल्कुल। कहा कि अच्छा तूने खुद अपने आप को बनाया? कहा ये भी नहीं, ये भी नहीं। तो मैं अच्छा इब्ने अबी लौजा, अगर तुझसे ये कहा जाए कि तू इंसान को बनाए, तो तू आंखों को कहां रखेगा? ये कान कहां होंगे, ये पेशानी कहां होगी, ये नाक कहां होगी? थोड़ी देर सोच ले, और उसके बाद एक शक्ल खींच के बतला, मैं ये तब्दीली करूंगा। ये इमाम का इरशाद है। अब जितने इब्ने अबी लौजा पैदा होते जाएंगे, उन सब से आप ये पूछ सकते हैं, होंगे या आपके सामने आएंगे, आप उनसे यही पूछेंगे कि अगर तुमको इख्तियार खिलकत दिया जाए, तो तुम अपनी आंखें कहां रखना चाहते हो, अपने कान कहां रखना चाहते हो, नाक कहां रखना चाहते हो, मुंह कहां रखना चाहते हो, गला कहां रखना चाहते हो? आखिर मुतबादिल कोई सूरत हमारे भी समझ में आए कि जब खालिक का इनकार है, तो तुम अपनी खल्लाकियत भी तो बतलाओ कि मैं होता तो यह करता। बड़ी देर तक सर को झुका के उसने कहा, फरवंदे रसूल, जब आपके पास आता हूं, इतना एहसास कमतरी लेके जाता हूं, इतना एहसास कमतरी लेके जाता हूं कि जैसे मैं बिल्कुल एक पहाड़ के मुकाबिल में एक तिनका हूं। तो आपने सुना, ये तरकीब है।
आंख है, नाक है, कान है, चेहरा है और सब एक साथ, सबके लिए वही आंखें उसी मकाम पर, वही कान उसी मकाम पर, ना और फिर सर पे चढ़ाव नहीं है, लोग चल रहे हैं। फिर आप बतलाएं, बहुत गौर से सुनिए, ये इस्तेदलाल है और अजब नहीं कि मैं आपको ज्यादा जहमत न दूं, मगर जब सीरियस टॉक शुरू होती है तो समझना पड़ता है और कोशिश करना इसलिए ज्यादा है कि आपको फकत समझना नहीं है, आपको औरों को समझाना है। मेरे पास मजमे के वही माना नहीं होते जो मेरी आंखों के सामने होता है, मेरे पास तो मजमे के माना वो होते हैं जो आपकी तन्हाइयों में, आपकी महफिलों में, आपकी अंजुमनों में जो आपके खिताब को सुनते हैं, वो मेरा मजमा है। तो ये सब आपके सामने चलते हैं फिरते हैं, लाखों इंसानों को आप सुबह से शाम तक देखते हैं, सब एक तरह के इंसान। तो उसमें आपने मुसलमानों को भी देखा होगा, उन्हीं इंसानों में रास्ते पे खड़े होकर, जहां और बहुत से चलते हैं वहां मुसलमान भी नजर आते होंगे। तो अब गैर मुस्लिम में और मुस्लिम में आपके पास तमीज क्या है, जबकि कुरान ये कहता है कि मुस्लिम के पास नूर है, क्या समझ? किसी कौम का एक लिबास होता है, किसी कौम का एक लिबास होता है, गैर मुस्लिम भी है, मुस्लिम भी है, आपके पास तमीज क्या है कि इसके पास नूर है? नहीं। दो आदमी आपके सामने खड़े हैं और दोनों चुप हैं, क्या तमीज है कि वो जाहिल है, वो आलिम है? इल्म के नूर को आपने देखा? देखिए डायग्नोसिस है, यानी आपने आंखें देखी, आपने कान देखे, आपने चेहरा देखा, आपने रंग को देखा, आपने सियाही और सफेदी को देखा, लेकिन आपने इल्म को नहीं देखा। इसलिए आप ये नहीं बतला सकते कि इल्म का नूर कहाँ है, आप ये नहीं बता सकते कि इस्लाम का नूर कहाँ है, जब तक के तस्लीम सामने ना आए, जब तक के इल्म सामने ना आए। इधर उसने कहा मैं मुस्लिम हूं, इधर आपने कहा अच्छा तो फिर इसके नूर को टटोलेंगे, इधर उसने कहा मैं आलिम हूं, आपने कहा अच्छा आपके इल्म के नूर को देखेंगे। हजारों आदमी चलते हैं, उसे मोमिन भी होंगे, ईमान वाले कोई नूर साथ लेके चलते हैं? कुरान कहता है जमशी बही फिन नास, इस नूर के साथ तो इंसानों में चल रहा है। आखिर ये क्या बात है, वो कौन सा नूर है जब चराग नहीं है, लाइट नहीं है, बैटरी नहीं है, मफहूम नूर क्या है? आप किस तरह से समझते हैं कि ये नूर को लेकर चल रहा है? आपकी नजर तो चेहरे पे है, आपने नूर को कैसे देखा? अगर इल्म नूर है तो आपने इल्म को कैसे देखा, इस्लाम नूर है तो इस्लाम को कैसे देखा, ईमान नूर है तो ईमान को कैसे देखा, फिर आपने कैसे जानो कि ये मुनव्वर है? बहस आप समझ रहे हैं, जब आप इल्म के नूर को नहीं पहचान सकते, जब आप इस्लाम के नूर को नहीं पहचान सकते, जब आप ईमान के नूर को नहीं पहचान सकते, फिर आप नबुव्वत के नूर को कैसे पहचान सकते? देखिए गुफ्तगू यहां तक आई, अब मैं जरा सा आपको फिर और बयान करूंगा। वही है कि एक शख्स है जाहिल है, एक शख्स है जाहिल है, सामने से आलिम आ गया, चूंकि ये जाहिल है वो आलिम है, इसलिए वो उसके इल्म की तस्दीक नहीं करता, उसके इल्म की तस्दीक नहीं करता, उसके इल्म को समझ नहीं सकता। ये जाहिल भी देख रहा है कि ये उसकी पेशानी है, ये उसके सर के बाल हैं, ये उसकी आंखें हैं, ये उसके कान हैं, ये उसकी नाक है, ये उसका मुंह है, उसका गला है, ये उसके पूरे जिस्म की साख है। जाहिल ने देखा जिस्म को, इसलिए वो इल्म को समझ ना सका, जाहिल ही था ना, इल्म को नहीं समझ सका। जब इल्म को समझ नहीं सका तो नूर को नहीं समझ सका, इल्म नूर है, इल्म नूर है, जाहिल अंदाजा न कर सका कि इसकी नूरानियत इल्म की क्या है। इसलिए इसलिए अगर कोई बेईमान है,
साहिब ईमान उधर से आया, क्योंकि सिनकियत नहीं है, सीन नून खे ये ते, सिनकियत यानी एगानगत मिजाज नहीं है, एकताई तबीयत नहीं है, मेल नहीं है, आतिफा नहीं है, मैलान नहीं है, इसलिए ये बेईमान उस ईमानदार को नहीं पहचान सका, नहीं पहचान सका, तो चूंकि सर पे चराग तो है नहीं, इसलिए दिल के नूर को नहीं जान सका, दिल के नूर को नहीं जान सका, उसने अंदाजा ही नहीं किया कि ईमान का क्या नूर होता है, हालांकि कुरान ये कहता है कि ईमान वाला नूर के साथ फिरता है, इल्म वाला नूर के साथ फिरता है, तो जाहिल इल्म के नूर का अंदाजा नहीं कर सकता, ईमानदार के नूर का अंदाजा बेईमान नहीं कर सकता, इसलिए जिसके पास नबुव्वत न हो वो नबुव्वत के नूर का क्या अंदाजा करे, जिसके पास नबुव्वत या कम से कम जिसके पास मिजाज नबुव्वत न हो या जिसके पास एगानगत नबुव्वत न हो या जिसके पास नबुव्वत को जज्ब करने की कैफियत न हो, वो नबुव्वत के नूर को कैसे देखे, इसलिए कि नबुव्वत नबा है, नबा यानी खबर, खबर वही, तो अब जिसका मिजाज मिजाज नबुव्वत न हो वो वही सारी यही करेगा कि रंग बिगड़ता था, आंखें लाल होती थी, जाड़े की कैफियत होती थी, कंबल पे कंबल उड़ाई जाती थी, और उसका नबी कांपते थे, झटके खाते थे, और उसके बाद एक बुखार की शदीद बुखार के आलम में जब मुंह से खूब कफ बह जाता तो उस वक्त एक मर्तबा खामोश होते और कहते वही आई। ये कौन कह सकता है, ये वो कह सकता है जो नबुव्वत के मिजाज से वाकिफ न हो, वो वही को मरज जानता है, एक किस्म की बीमारी है। यही वजह है कि अंग्रेजी में जखीम किताबें लिखी गई कि जितने अंबिया थे सब हिस्टीरिया में मुब्तला थे, किताबें हैं अंग्रेजी में, किताबें हैं कि अंबिया सब हिस्टोरिकल फिट्स, इनको दौरे होते थे, उस दौरे के आलम में जो कोई जुमला उनकी जबान से निकल जाए उसको लोग लिख लिया करते थे, उसने अपने नबी की भी तौहीन की और दूसरे अंबिया की भी तौहीन की, मगर लंदन में यह किताब आम हो गई कि नबी हिस्टोरिकल फिट्स रखता है, हमने उसका सबूत दे दिया, वही की तारीफ करके हमने सबूत दे दिया, और जब मिजाज नबुव्वत को जानने वाले से पूछा गया कि वही क्या है, तो उसने कहा अरा नूर अल वही, मैंने वही के नूर को देखा, ये आपके मौलाओ आका है, फरमाते हैं कि सरकार रिसालत हर साल गारे हिरा में जाते थे, वो काना युजाविरो फी कुल्ले सनत इंदहिरा, और हर साल कुछ दिन के लिए गारे हिरा में जाके नबी बैठ जाते थे, वो अनामाहू और मैं उसके साथ रहता था, मैं उन उसके साथ रहता था, अरा मैंने देखा वही उस पर आई, वही उस पर आई, दुनिया देखती है आंखों को नाक को पेशानी को, दुनिया देखती है चेहरे को, अरा नूर अल वही, मैंने वही के नूर को देखा, अशुम रीहन नबुव्वा, मैंने नबुव्वत की खुशबू को सूंघा, ये है सूंघने की ताकत, ये है देखने की ताकत, ताकतें आता नहीं होती, यह है बासरा, यह है शामा, सूंग
वही के नूर को दुनिया ने देखा, फिट्स को, झटकों को, बीमारी की कैफियत को, बुखार को, दुनिया ने देखा जिस्म की तब्दीली को, मगर किसी ने देखा वही के नूर को, तो पता चला वही भी नूर है, मगर नूर को देखे कौन? मैं अभी गुप्तु कर नूर को देखे कौन जिसमें सिनखियत हो, मैलान हो, आतिफा हो, एगानगत हो, एक ताई मिजाज हो, मैलान तबाह हो, यानी जो खुद नूर हो। नूर को देखे वही जो नूर अंदाजा लगाए। बहरहाल इतनी आज गुफ्तगू हो चुकी और नूर इस्लाम को गुफ्तगू करते हुए हमने एक मुकम्मल तमहीद को आपने सामने रख आपके सामने रख दिया है। और अब खुदा बंदे अली आला कहता है युरीदूना लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाह, इरादा करते हैं कि अल्लाह के नूर को फूंक के बुझा दे। चराग नहीं, अब तो नूर को समझने की कोशिश करो, नूर को अल्लाह के फूंक के बुझा दे। मगर हमने यह तय कर लिया वयाब अल्लाह नूर, हमने यह तय कर लिया कि उसका नूर दर्जा कमाल पर पहुंचेगा। वलव करे हल मुशरिकून, अगरचे मुशरिक कराहत करें, हमने यह तय कर लिया है खुदा के नूर को बुझाना चाहते, बुझाना चाहते। नूर खुदा समझ में नहीं आया, दुनिया ने सिर्फ चेहरों को देखा, अजसाम को देखा, दुनिया ने लड़ाई की शान को देखा, दुनिया ने देखा कि सब्र यह किया, दुनिया ने यह देखा कि तहे खंजर आखिर में गला रख दिया, दुनिया ने यह देखा कि पांव में जंजीर, गले में तौ, सफर हो रहा है, दुनिया ने देखा बीमार है, अजीजों के साथ एक शहर से दूसरे शहर तक जा रहा है, यह दुनिया ने देखा। और निगाह में इंसान का तसव्वुर यह था कि जो जद पर आ जाए, कमजोर हो और कुव्वत से टकरा कर शिकस्त खाए बज़ाहिर, और इस तरह असीर हो, दरबदर हो, दुनिया ने यह तमाम चीजों को देखा। मगर जैसे दुनिया नूर को समझ न सकी, जैसे दुनिया इल्म का अंदाजा न लगा सकी, जैसे दुनिया ईमान को पहचान न सकी, जैसे दुनिया हकीकत इस्लाम को समझ न सकी, जैसे दुनिया नबूवत के मफहूम को पा न सकी, जैसे दुनिया वही की हकीकत को न समझ सकी, उसी तरह दुनिया हकीकत शहादत को न जान सकी, हकीकत शहादत को न समझ सकी। इसमें कोई ताज्जुब का मकाम नहीं। और यही वजह थी कि शहजादी सानिया जहरा ने शाम के दरबार में खुतबा देते हुए ये बार बार कहा फवल्लज़ी शर्रफना बिन नबुव्वत वल किताबी व सआदत वल इंतखाबी, उसकी कसम जिसने हमारे घर में नबुव्वत अता की, उसकी कसम जिसने हमको सआदत अता की, जिसने हमको मुंतखब किया, ला तबलुगु गायतना तू हमारे मकसद को समझ न सका, ला तदरुकु अमदना तू हमारे मुद्दा को पा न सका, ला तमहू जिक्रना तू हमारे जिक्र को मिटा न सका। इंसान को तो कैद कर लिया जा सकता है, मगर उसके जिक्र को तो कैद नहीं किया जा सकता। इंसान को तो असीर किया जा सकता है, मगर उसकी फजीलतों को तो असीर नहीं किया जा सकता। बहरहाल आबिद बीमार उन तमाम मसायब को झेलते हुए मदीना पहुंचे। मदीने में अजीब और गरीब खुतबा दिया, और खुतबा यह था कि जैसे ही आप आए और अहले मदीना ने आपका इस्तकबाल किया,
तो बे अख्तियार कहा, आए अहले मदीना मेरे जद। ये कहकर इस दुनिया से गए थे कि मेरे अहले बैत से मवद्दत रखो। अगर अल्लाह का रसूल ये कह के मर जाता कि जहां मेरे अहले बैत मिले कत्ल करो, तो जब भी वो जुल्म हम पर नहीं होता जो अब हुआ। वो जुल्म जो अब हुआ है हम पर उस वक्त नहीं हुआ। यानी ये ऐलान है सैयदुस्साजदीन का कि हमारी मवद्दत को वाजिब किया था, इसके बावजूद यह जुल्म। तो आबिद बीमार ने सही तौर पर यह बतला दिया कि हम मुसलमान भी थे, हम मोमिन भी थे, हम औसिया रसूल में भी थे, हम मिजाज नबूवत से भी वाकिफ थे, हम मिजाज वही से भी वाकिफ थे, मगर दुनिया हकीकत शनास न थी, इसलिए जाहिरी वजाहतों पे गई। दुनिया ने यजीद का साथ दिया और हमारी हकीकत को दुनिया ने नहीं पहचाना और हमारा ये हाल हुआ। मैंने बड़ी तफसील के साथ ये वाकयात आपके सामने बयान किए हैं। यानी दुनिया सूरत को देखती है, हकीकत को नहीं देखती। अब जब बीमार को दुनिया ने देखा और देखा, हाय क्या गुर्बत है, क्या मजलूमी है, क्या दुश्वारी है, क्या तकलीफ की जिंदगी है। इसके बाद 35 बरस बीमार ने गुजार दिए, 35 बरस मजलूम ने गुजार दिए। फिका के दर्श दिए, उसूल का इल्म दिया, अपने जद से रिवायात को मुंतकिल किया, आने वाले इमाम को अपना अमीन बनाया, आपकी फिका, आपका उसूल, हदीस, तफसीर सब सैयदुस्साजदीन के जरिए आपको हासिल है। वो आदम है आले मोहम्मद है, वो नूह है आले मोहम्मद है। इन तमाम उमूर के साथ साथ इमाम की ये कोशिश थी कि मजलिसें रह जाएं, इमाम की ये कोशिश थी कि जिक्र हुसैन में कमी ना आने पाए, इमाम की ये कोशिश थी कि बाहर सूरत दुनिया ये जान ले कि मजलिस का मकाम क्या है।